बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आई एम डॉक्टर इरम सदीक एंड टुडे आई विल डिस्कस विद यू पीपल अबाउट प्रोफेशनलिज्म इन हेल्थ सेटिंग। सो बीइंग प्रोफेशनल इज नॉट ओनली इम्पॉर्टेंट फॉर यू पीपल एज अ स्टूडेंट बट ऑल्सो एज अ डॉक्टर एंड व्हेन यू विल गो इन टू द प्रोफेशनल लाइफ यू विल बी अ प्रोफेशनल कोलीग्स एंड प्रोफेशनल and professionalism will help you to deal your patients according to the biopsychosocial model. So what professionalism is and how you can develop professionalism in your daily routine. A healthy doctor-patient relationship is dependent on the professional standard and excellence of doctor. This in turn is based on the knowledge you have previously, what skill you have, and attitude of the physician who is expected to treat both the psyche and the soma, which means that you not only deal with the body of the patient but also with the psychosocial circumstances of the patient. So we will discuss this knowledge, skill, and attitude one by one. So for knowledge, what you have, you have to distinguish between normality from abnormality. The knowledge you have in your 5 years will help you to distinguish the patient either he is suffering from a disease or not. Relate biological factors with psychosocial factors. Like you have to explain the disease, the etiology in biological terms and also in the psychosocial terms. Use the principle of behavioral sciences. As you have read that the behavioral sciences deals with the biological, psychological and social circumstances of the patient. So being a holistic physician, you have to use all the three tools while treating your patient. Justify laboratory, radiological investigation, but also make social and psychological inquiries. You have to use pharmacological and non-pharmacological interventions. Like in pharmacological intervention, you can give the medication. And in non-pharmacological intervention, you can use the skills of communication, use your clinical skills of counseling. And previously what we have discussed in non-pharmacological interventions like informational care and breaking bad news, these all are non-pharmacological interventions. So you have to use your both skills while treating the patient. And the important thing is apply evidence-based to all clinical situations. Like you should be updated with the, whatever is evident clinically using treatment strategies. You have to apply all the recent knowledge-based things. For this, you have to upgrade your knowledge with the research skills, and you have to update your knowledge with the recent researches taken into the medical field. For a good professional, you should have a good written communication skills, verbal communication skills, patient management skills, and skills in research. We will discuss these skills one by one, like what is important in written communication skills. जो चीज भी आप कम्युनिकेट कर रहे हो इन द फॉर्म ऑफ रिटन राइटिंग में, वो आपकी रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स में आ जाती है। जब आप हाउस जॉब में आते हो, फर्स्टली आप पेशेंट की हिस्ट्री लेते हो, व्हाट यू कैन डू, आप उसको एक चार्ट आपके पास होता है, उसके ऊपर आपने लिखना होता है। आपको अगर किसी डिपार्टमेंट से लेजोन चाहिए होता है तो आप उसकी एक कॉल लिखते हो कि कॉल टू रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट एंड कॉल टू मेडिसिन डिपार्टमेंट, व्हाट एवर डिपार्टमेंट यू नीड हेल्प। तो उस जोन में जब आप वो कॉल लिखते हो तो दैट आल्सो शो योर रिटन कम्युनिकेशन स्किल। आप पेशेंट की डिटेल, हिस्ट्री, ट्रीटमेंट जो कुछ एक चार्ट पे एक मेंशन करते हो, वो सब आपकी रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं। आपको प्रोफेशनल होने के लिए अच्छी रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए कि आप डिटेल हिस्ट्री, अगर आप कहीं कॉल भिजवा रहे हो तो आप उस पेशेंट का डिटेल डाटा, उसकी जो आपको सिम्टम्स और जो आपको उनसे हेल्प चाहिए उसमें डिटेल में आपने मेंशन किया हो, दैट विल शो कि आप कितने प्रोफेशनल हैं। आप अपना नाम और जो कॉल सेंड करने वाला डिपार्टमेंट है उसकी भी डिटेल लिखेंगे।
इसी तरह इवन अगर आप कम्युनिकेट करते हैं अथॉरिटी को किसी भी चीज में, आप एक एप्लीकेशन भी अगर लिख रहे हो अपने एडमिन रजिस्ट्रार को कि आपको लीव चाहिए, दैट ऑल्सो शोज योर रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स. सेम लाइक विद वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स, द वे यू विल टॉक टू द पेशेंट, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स यूज होती हैं. जैसे आप उनकी हिस्ट्री लेते हो वो सब वर्बल कम्युनिकेशन है आपकी. जब आप केस प्रेजेंट करते हो बेडसाइड के ऊपर, दिस शोज योर वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स. सेम लाइक आप अपने प्रेजेंटेशन देते हो डिपार्टमेंट में, आप सीपीसी में प्रेजेंटेशन देते हो, इवन आप जब आप क्लास में हो आपकी प्रेजेंटेशन होती हैं, आप क्वेश्चन पूछते हो, आप आंसर्स देते हो, आप वाइवा देते हो, आप ऑस्पीस देते हो, दिस ऑल शोज योर वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स. पेशेंट मैनेजमेंट स्किल्स में क्या आ जाता है कि आप पेशेंट को ट्रीट कैसे कर रहे हो. एक पेशेंट आता है आपके पास, आप कैसे हिस्ट्री लेते हो, आप कैसे सीनियर्स की हेल्प लेते हो, आप ट्रीटमेंट कैसे उसका दे रहे हो. पेशेंट को इन्फॉर्मेशनल केयर आपने दी है, आपने उसको मैनेज किया है, मैनेज करके आपने अगर भिजवाया है तो आपने उसको फॉलोअप के लिए बुलवाया है, आप खुद अवेलेबल रहे हो उसके लिए. दिस ऑल शोज पेशेंट मैनेजमेंट स्किल्स. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्किल्स आर इन रिसर्च, बट वी आर लैकिंग नाउअडेज. हमारे डॉक्टर्स रिसर्च में इतने इंटरेस्टेड नहीं होते, दैट्स वाई वी आर नॉट अपडेटेड विद द रिसेंट ट्रीटमेंट्स. हमें हेल्प लेनी पड़ती है कि वेस्ट में क्या चल रहा है और क्या चीजें अपग्रेड हुई हैं हेल्थ में. तो आपने क्या करना है, अपनी इन स्किल्स को यूज करना है. आजकल सबसे इम्पोर्टेंट एविडेंस बेस्ड ईबीएम का नाम यूज होता है हर जगह. अगर आप मेडिसिन में जाते हो तो आपको मेडिसिन की बुक्स में एक ईबीएम का टेबल बना होता है, आपको पता चलता है कि हर टॉपिक से रिलेटेड जो रिसेंट रिसर्च है उसमें मेंशन होती है. तो इसके लिए क्या चीजें होती हैं, रिसर्च के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है. एक तो आप जर्नल्स, जो मेडिसिन के जर्नल्स हैं उनके साथ इन टच रहें, उनको पढ़ते रहें. आपके इंस्टीट्यूट में जो फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी है, अंडर ग्रेजुएट का रिसर्च का एक जर्नल पब्लिश होता है, आप एटलीस्ट उसको गो थ्रू करो. आप अपने माइंड में आइडियाज लाओ कि आप क्या चीजें पेशेंट्स में रिसर्च करके क्या चीज फाइंड कर सकते हो. रिसर्च में आप समटाइम्स प्रीवियसली ही जो चीजें उनको री इन्वेंट करते हो या आप नई चीज इन्वेंट करते हो. तो आप अपनी इन स्किल्स को अभी से ही थोड़ा सा अगर आप इंटरेस्ट शो करोगे तो आपकी ये प्रोफेशनल होने में आपको हेल्प करेगी. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि आपका एटीट्यूड कैसा हो टूवर्ड्स पेशेंट, टूवर्ड्स सोसाइटी एंड टूवर्ड्स सेल्फ डिवेलपमेंट. पेशेंट्स के साथ बीइंग पोलाइट, यूजिंग योर नॉन फार्माकोलॉजिकल इंटरवेंशन, यूजिंग योर कम्युनिकेशन स्किल्स पोलाइटली, यूजिंग योर वर्बल स्किल्स, और इसके साथ साथ आपका सोसाइटी में कैसे जो है एटीट्यूड होना चाहिए. ना सिर्फ आप एक हेल्दी प्रोफेशनल हो हॉस्पिटल में, बल्कि आप एक हेल्दी इंडिविजुअल बनो सोसाइटी के. और इसके साथ साथ आपका अपने सेल्फ की तरफ डेवलपमेंट जो है वो इम्पोर्टेंट है कि हाउ यू कैन गिव पॉजिटिव डेवलपमेंट टू योर सेल्फ वाइल यू आर इन अ डिफिकल्ट फील्ड लाइक मेडिसिन में. आप ऑल द टाइम यू आर डीलिंग विद इमरजेंसीज, आप स्ट्रेस में रहते हो, वर्क स्ट्रेस में हो, आप टीचिंग में हो, तो आपके ऊपर इफेक्ट्स आ जाते हैं इसके. तो पॉजिटिव थिंग इज कि आपने खुद को कैसे रिलैक्स रखना है सारी सिचुएशन में. अगर कोई जैसे आपके पेशेंट्स जो हैं वो प्रॉब्लमेटिक पेशेंट है, तो आपने खुद को कैसे कूल एंड काम रख कर उनको डील करना है. और जैसे कि आजकल एक पैंडेमिक चल रहा है जिसकी वजह से हम ये ऑनलाइन लेक्चर्स कर रहे हैं, चीजें बहुत ज्यादा डिफरेंट हो गई हुई हैं. तो इस पैंडेमिक में बीइंग हेल्थ प्रोफेशनल्स आप फ्रंट लाइन पे डील कर रहे हैं पेशेंट्स को. तो इस सिचुएशन में, किसी क्राइसिस की सिचुएशंस में, हाउ कैन यू कीप योर सेल्फ कूल एंड काम एंड हेल्दी ऑल्सो. क्योंकि अगर आप खुद एंशियस हो, स्ट्रेस में हो, यू कांट इवन डू अ काउंसलिंग सेशन विद द पेशेंट. सो द इम्पोर्टेंट थिंग इज पॉजिटिव ग्रोथ टूवर्ड सेल्फ, हेल्दी ग्रोथ टूवर्ड सेल्फ, और अपने आप को आपने कंटेंटेड और रिलैक्स कैसे रखना. So how can we assess professionalism? In addition to all these things, we have a chart, a Myers characteristics, professional characteristics development assessment. हम किन कुछ चीजें हैं जिनके बेस पे हम रेटिंग कर सकते हैं. अगर आप एक किसी जगह पे डील कर रहे हो हेल्थ को, तो आप अथॉरिटी में हो तो यू कैन डील के आप एक ऐसा चार्ट बना लें जिसमें आप अपने सारे डिपार्टमेंट को असेस कर सकें प्रोफेशनलिज्म.
अब इसमें क्या क्या चीजें शामिल हैं, इनको वन बाय वन हम डिस्कस कर लेते हैं। प्रोफेशनल अटायर है, रिस्पेक्ट फॉर टाइम एंड पंक्चुअलिटी है, ग्रेस्प एंड नॉलेज अबाउट पेशेंट अंडर केयर, कंसेंटियसनेस, इंटेग्रिटी इन रिपोर्टिंग पेशेंट्स फाइंडिंग, अवेलेबिलिटी एंड रिलेशनशिप। आई विल डिस्कस दीज पॉइंट्स वन बाय वन। आप अभी इन पॉइंट्स पे अमल करके जो है इनको अपनी लाइफ का हिस्सा बना के प्रोफेशनल एटीट्यूड डेवलप कर सकते हो। इन्हीं पॉइंट्स की बेस पे आप दूसरे लोगों का प्रोफेशनलिज्म भी टेस्टिफाई कर सकते हो कि एक पर्सन कितना प्रोफेशनल है अपनी चीजों को लेकर। सो व्हाट इज प्रोफेशनल अटायर? अ मेडिकल स्टूडेंट और अ डॉक्टर इज एक्सपेक्टेड टू कैरी हिमसेल्फ हरसेल्फ इन अ सीरियस नॉन प्रोवोकिंग एंड नॉन ऑफेंडिंग अटायर। आपका जो एक, आपने देखा होगा कि डॉक्टर्स के लिए व्हाइट कोट एक ग्रेस उनको देता है। व्हाइट कोट की क्या अहमियत है? ये व्हाइट कोट जो है ये अटायर है एक हमारा, ये हमें एक रिस्पेक्ट देता है, एक आपको एक्सप्रेस करता है कि यू आर अ मेडिकल प्रोफेशन। तो इस तरह का ड्रेस कैरी करना जो कि आपको नॉन जो है प्रोफेशनल लुक दे, दैट्स इम्पॉर्टेंट। अगर आप किसी ऐसी, मोस्टली तो हम यहाँ पे ओवरऑल कैरी करते हैं, लाइक अगर आप किसी मीटिंग में हैं या किसी आप प्रेजेंटेशन में जा रहे हैं तो आपका ड्रेस जो है वो प्रोफेशनल होना चाहिए। यूजुअली स्टूडेंट्स क्या करते हैं अपने डेली रूटीन में, वो अपने जैसे भी कपड़ों में आते हैं, लेकिन वाइवास के लिए वो बहुत चमकीले भड़कीले कपड़े पहनना शुरू कर देती हैं खवातीन। मेल स्टूडेंट्स भी यूजुअली ऐसे ही करते हैं कि जो सारी उन्होंने सीजन में पेंट शर्ट्स नहीं पहनी होती उनको पहन के आ जाते हैं। तो आपने अपने अटायर पे अभी से फोकस करना है कि आपको किस किस्म की लुक चाहिए, एक वाइवा देते हुए पर्सन की ऐसी लुक होनी चाहिए, ठीक है? और सेम आप जब फील्ड में जाते हो तो आप किस किस्म की लुक जो है वो आपकी नॉन प्रोफेशनल लुक है, जिससे कोई प्रोवोक भी ना हो, कोई ऑफेंड भी ना हो। तो ये आपने इस चीज का ख्याल रखना है। इम्पोर्टेंट थिंग इज रिस्पेक्ट फॉर टाइम एंड पंक्चुअलिटी। A doctor is expected to be prompt and punctual and prepared for wards round, lectures, procedure for the patients, appointment for different family and patients, individual sessions, and he should also to exercise this punctuality with persistence. टाइम और पंक्चुअलिटी का इम्पोर्टेंस का आपको बहुत अच्छी तरह अंदाजा है कि आप जब टाइम से आएंगे लेक्चर हॉल में आपकी अटेंडेंस भी मार्क होगी, आपकी असेसमेंट भी जाएगी, अगर आप नहीं लेंगे तो आप क्या चीजें लॉस करेंगे। सेम गोज विद द पेशेंट, सेम गोज विद योर प्रोफेशनल लाइफ। अगर आपका टाइम वार्ड का 8 o'clock है तो यू शुड बी देयर एट 8 o'clock। अगर आप 10 बजे जा रहे हैं, आपकी डेली ऐसी टाइमिंग्स हैं, तो क्या होगा, आप नॉन प्रोफेशनल कंसिडर किए जाएंगे। लाइक आपने अगर टाइम दिया हुआ है किसी पर्सन को और आप उस टाइम पे अवेलेबल नहीं है, दैट इज अगेन नॉन प्रोफेशनल एटीट्यूड। आपका सेशंस का टाइम है, पेशेंट की अपॉइंटमेंट है और आप उस टाइम पे अवेलेबल नहीं हो, तो दैट विल गोज नेगेटिव टू यू। वार्ड राउंड का जो टाइम हो, आपकी पंक्चुअलिटी, आप देखते हो कि वीसी साहब अक्सर नोटिस निकलवाते हैं कि दिस टाइम, और ये सिर्फ आपके लिए नहीं है, ये सब क्लिनिकल स्टाफ के लिए भी, इवन हमारे हॉस्पिटल्स में भी टाइमिंग्स का जो है पंक्चुअलिटी का चेक एंड बैलेंस किया जाता है। तो रिस्पेक्ट फॉर टाइम एंड पंक्चुअलिटी विल मेक यू मोर प्रोफेशनल। ग्रेस्प एंड नॉलेज अबाउट द पेशेंट अंडर केयर। डॉक्टर इज एक्सपेक्टेड टू हैव अ ग्रेस्प एंड नॉलेज ऑफ द पेशेंट ही इंटरव्यूज एंड असेस एंड शुड बी adequately equipped with basic literature about the patient's illness. जो हमने communication अभी knowledge के पीछे बात की है कि difference between normal, abnormal और सारे laboratory findings का एक knowledge होना, आपको knowledge होना चाहिए, उनके base पे आपने कैसे diagnosis बनाना है, जो ये 5 years की education MBBS की, that will help you to make a diagnosis, ठीक है? आपको यही जो है लिटरेचर जो होगा आपका माइंड में कि फ्लाइ इलनेस में ये साइन सिम्टम्स थे, ये था, आपने ऐसे पढ़ा, ये सब चीजें आपको हेल्प करेंगी। अंडरग्राउंड नॉलेज इसको कहते हैं, दैट विल हेल्प यू कि आप जब पेशेंट देखोगे तो आप उस पर इम्प्लीमेंट करोगे कि इस पेशेंट में ये सिम्टम्स हैं, इनको ये इन्वेस्टिगेशन हमने करनी है, ऐसे लेके चलना है। तो ये बेसलाइन नॉलेज आपका पेशेंट जो अंडर ट्रीटमेंट है उसमें आपका नॉलेज साउंड होना चाहिए, आपको सब चीजें आनी चाहिए। इसी बेस पे ही आपका प्रोफेशनल एटीट्यूड पता चलता है कि आप
जिस पेशेंट को डील कर रहे हो, एटलीस्ट आपको उसकी सारी बैकग्राउंड नॉलेज और रिसेंट एडवांसेस पता होने चाहिए. सो बाज़मीर होना, कंसाइंटियसनेस, टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी इन कैरिंग आउट क्लिनिकल असाइनमेंट्स, शोइंग प्रॉम्प्टनेस एंड थोरोनेस इन कैरिंग आउट ड्यूटीज, रिफ्लेक्ट इंटरेस्ट इन लर्निंग एंड एफिशिएंट पेशेंट केयर. बी रिस्पॉन्सिबल. अगर आपको कोई असाइन की गई है ड्यूटी एंड यू आर नॉट देयर, दैट इज नॉन प्रोफेशनल एटीट्यूड. आपके क्या रोस्टर्स हैं, क्या ड्यूटीज हैं, आप असाइन कर रहे हो किसी को या आपको असाइन की गई है पेशेंट केयर में, यू हैव टू बी रिस्पॉन्सिबल. यूजुअली हम देखते हैं कि हमारे यहाँ पे रोस्टर्स चीज़ों के लिए एडमिन रजिस्ट्रार होते हैं वार्ड में, वो देखते हैं चीज़ों को, तो वो जो असाइन कर रहे होते हैं चीज़ें, यूजुअली पीजीज और एचओज के रोस्टर्स बनते हैं, तो कभी उनमें कोई कॉन्फ्लिक्ट भी आ जाता है, लेकिन लोग फॉलो करते हैं और रिस्पॉन्सिबल वे से अपनी ड्यूटीज करते हैं. सो दैट शोज कि आप कितने प्रोफेशनल हैं और कितने, ये आपकी असेसमेंट होती है इन पॉइंट्स की बेस पे, इवन ड्यूरिंग ट्रेनिंग, ड्यूरिंग एचओशिप, ये सब चीजें आपकी असेसमेंट में काउंट होती हैं. सो इंटेग्रिटी इन रिपोर्टिंग पेशेंट्स फाइंडिंग. A doctor or a medical student is expected to adhere to the basic human value of understanding true and accurate details of a patient's clinical findings and reported them with equal accuracy, integrity and confidentiality. If you will go through the section B of behavioral sciences, you will come to know about informed consent and confidentiality. How you keep the confidentiality of the patients, from whom you can take consent and from whom you cannot take consent. So you have the skill for baseline knowledge, your clinical skill and your management skill, all these will accumulate and you will be professional enough to report your patient. Whenever you are describing a case or presenting a case to your seniors, you should know the details of clinical findings of your patient with accuracy, and you can keep the confidentiality. You should keep the confidentiality. If he or she has a confidential issue and they didn't want to discuss it with the other person, then you should keep the confidentiality. All these things, all these practices will make you more professional. The most important thing is your availability to the patient. Whenever you have given the time for the follow-up, you have given the time for appointment, given the appointment for the session, you should be available for your patient. अगर आपने कोई फॉलोअप का पेशेंट है और आपने उनसे कहा है कि जी आप सैटरडे को आ जाएं और सैटरडे को यू आर नॉट देयर, दिस इज वेरी नॉन प्रोफेशनल एटीट्यूड. सो बीइंग अवेलेबल ऑन द टाइम इज इम्पॉर्टेंट टू बी प्रोफेशनल, स्पेशली व्हेन ऑन लीव और आउट ऑफ स्टेशन ऑन ड्यूटी. वन शुड मेक वन सेल्फ अवेलेबल ऑन टेलीफोन टू द पेशेंट दैट ही शी कंसीडर्स नीड हिज और हर अटेंशन. एट द एंड इज रिलेशनशिप. सो योर रिलेशनशिप विद द पेशेंट, हॉस्पिटल स्टाफ, फेलो स्टूडेंट्स, कोलीग्स एंड फैकल्टी मेंबर्स इज एक्सपेक्टेड टू बी म्यूचुअल ट्रस्ट, रिस्पेक्ट, प्रोफेशनल ऑनेस्टी एंड सपोर्ट. So you should be very professional in your relationships. Don't be so casual. But we are seeing that junior seniors doctors आपस में जी ये जैन भाई हैं, ये बाजी हैं. There is no बाजी भाई in your professional field. You can take the name Dr. Zain is there. जो भी आपके साथ senior person है उनको भाई बाजी की बजाय आप doctor कहकर उनका नाम लें. That will show more your professional attitude. सेम लाइक के आपकी पर्सनल रिलेशनशिप जैसे भी है किसी के साथ, बट इन द हॉस्पिटल सेटिंग, इन द हेल्थ डिपार्टमेंट सेटिंग, यू हैव टू बी वेरी प्रोफेशनल. आपने अपने कोलीग्स के साथ, अपने जो आपके स्टूडेंट्स हैं इवन, उनके साथ एक प्रोफेशनल वे और सपोर्टिव वे के साथ आपको रहना चाहिए और रिस्पेक्ट शो करें अपने सीनियर्स के लिए भी, इवन अपने जूनियर्स के लिए भी, अपने पेशेंट्स के लिए भी. तो अपनी कहीं रिलेशंस में अगर आपके साथ कोई आप फ्रेंकली टर्म्स पे हो किसी के साथ, अच्छे टर्म्स पे हो, तो आप उनको एक्सप्रेस उस वे में नहीं करेंगे अपनी प्रोफेशनल फील्ड में.
So be respectful and be trustful with all other persons. So at the end, this is the thing we discussed, how you can be professional and how we can assess professionalism. This is an MCQ and I will read this for you people. A good doctor is one who under all circumstances adheres to number one is learning principle, number two is cognitive principle, number three is motivational, behavioral and ethical principle. So kya lagta hai aapko iska answer kya hoga? Ji, ethical principles. This is an other MCQ. Proper dress of a doctor while dealing with patient shows professionalism. Good. The answer is professionalism. So this is all about how you can develop professionalism in your routine life and in your professional field, and how you can assess professionalism. So this is all about professionalism. Hope you like the lecture. Please don't forget to like and subscribe the channel. Thank you.